हेलो दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको भी फायरबोल्ट निंजा कोल्ड 2 में रिंगटोन प्रॉब्लम आ रही है तो आज की वीडियो में इसका सॉल्यूशन बताऊंगा कि कैसे रिंगटोन को कम किया जाए अपने स्मार्ट वॉच में। जब भी आपको कोई इनकमिंग कॉल आए तो इसका सॉल्यूशन बताऊंगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए कुछ स्टेप्स हैं, उनको फॉलो करना है जिससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो कैसे करें, जो भी मैं स्टेप्स बताऊँगा उनको 1 बाय 1 फॉलो करें और आपकी जो प्रॉब्लम है बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। तो हमारे चैनल ज़ीरो टू इन्फिनिटी को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, तो सबसे पहले हमने अपने जो फायरबोल्ट के स्मार्ट वॉच है उसको जिसको कनेक्ट किया ब्लूटूथ से, तो हमें ब्लूटूथ पे आ जाना है। तो ब्लूटूथ पे आने के बाद हमें जो जिस पे कनेक्ट किया उस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे देख सकते हो मेरा कनेक्टेड है वॉच, तो आपको भी एक बार कनेक्ट कर लेनी है। कनेक्ट करने के बाद इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा एक नया पेज ओपन होगा। ये डिस्कनेक्ट करने के लिए बोल रहा है, पर डिस्कनेक्ट नहीं करना है, हमें इसकी सेटिंग पे जाना है। तो यहाँ पे सेटिंग पे आ जाते हैं। सेटिंग पे आने के बाद यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स के ऑप्शन शो हो रहे हैं, जैसे फ़ोन कॉल्स, मीडिया, ऑडियो। तो सबसे पहले जो AAC कोड है इसको ऑफ कर रखें, क्योंकि इससे ऑडियो की क्वालिटी और बढ़ जाती है। तो हमें यहाँ पे ऑडियो क्वालिटी कम करनी है, क्योंकि आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, तो इसको ऑफ ही रखना है। और एब्सोल्यूट वॉल्यूम है, जब आप बैकग्राउंड में अपनी जो फाइल है उसके म्यूज़िक के लिए होता है, इसको भी ऑफ़ कर देना आपको। इसके बाद आपको क्या होता है, यहाँ पे फ़ोन कॉल्स का एक ऑप्शन है, तो इसकी जो ऑडियो है आपको उसको ऑफ़ कर देना है। इसकी ऑडियो ऑफ़ करने के बाद हमें ये दो या तीन ऑप्शन है, इन तीनों की ऑडियो को ऑफ़ कर देना है। ये सब करने के बाद हमें एक बार ट्राई करना है कि हमारी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हुई या नहीं। अगर प्रॉब्लम सॉल्व ना हो तो एक बार आपको लास्ट में अनपेयर करके ट्राई करना है। अनपेयर करने से आपके जो अगर कॉल आएगी तो आपके मोबाइल में आवाज़ सुनाई देगी, ना कि आपकी स्मार्ट वॉच में। तो एक बार अनपेयर करके ट्राई कीजिएगा। मेरे में तो सॉल्व हो गई थी ये प्रॉब्लम। अपने डिवाइस में एक बार चेक कर लेना है आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें।